प्याज के अंदर आप बस 2 चम्मच सरसों के तेल और 1 चम्मच नमक को डाल दे और इसका परिणाम आपको पूरी तरह से चौंका देगा। दोस्तों, आज मैं आपको प्याज की एक ऐसी सच्चाई बताऊंगा जो आपके जीवन भर काम तो आएगा ही, और साथ ही साथ हमारे घरों की एक बहुत ही बड़ी समस्या भी दूर हो जाएगी। इसके लिए हमें एक प्याज को लेकर उसमें हल्का छेद कर कर उसमें 2 चम्मच सरसों तेल और 1 चम्मच नमक को डालकर इसे एक प्लेट में रख देना है, और फिर इसमें 2 कपूर को डाल देना है, और हमें अब कपूर को जला देना है। और दोस्तों, हमें अब इसे अपने घर के किसी भी कोने में रख देना है, जिससे हमारे घरों में एक पॉजिटिव एनर्जी आएगी, और इससे हमारे घरों से सारे मच्छर मक्खियां और कीड़े मकोड़े भी भाग जाएंगे।